आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं, न कभी आपने देखा होगा और न ही कभी ये तरीका आपने सोचा होगा। वेल्डिंग किस तरह करते हैं, वेल्डिंग किस तरह करना चाहिए, इसमें आसान फार्मूले ये हैं कि आप आसानी से वेल्डिंग होगा कर सकते हैं। और देखें कितना वीआईपी वेल्डिंग होता है। हमने ये दोनों जवाइन करने हैं, इसको ऊपर वाइडिंग करेंगे, आपको करके दिखाएंगे। और ये तरीका जो है आसान फार्मूला है, इसको आप खुद भी कर सकते हैं।